अगर आपके बॉडी के ऊपर बिजली गिर जाए और आप जिंदा बच गए तो आपके बॉडी में ऐसे टैटू जैसे निशान बन जाएंगे। तो आखिर बिजली गिरने पे ऐसा निशान बन क्यों जाते हैं? तो दरअसल बॉडी के जिस पार्ट पे बिजली गिरी होती है उस पार्ट की ब्लड वेसल डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिस वजह से ऐसे नेचुरल टैटू बन जाते हैं। और ये टैटू बना इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि ये बिजली करीब 10 लाख लोगों में से किसी एक पर ही गिरती है और उस इंसान के बॉडी पे ये कमाल की निशान छोड़ जाती है। और ये टैटू बॉडी में परमानेंट नहीं रहती, टाइम के साथ साथ बॉडी के उस पार्ट में जब नए ब्लड वेसल्स बनते हैं तब ये निशान मिट जाते हैं।